हार्ड कदम लगता है, पर झूठेगा भी ना। एक मेले में आए हुए आप सभी भक्तजनों को डीजे श्रेया जिला अंगुल वालों का प्यार भरा नमस्कार। सेटअप का बादशाह चीकू भाई ये क्वांटिटी पे नहीं क्वालिटी पे काम करते हैं। चीकू भाई हम सभी से हाथ जोड़कर विनती है, कृपया करके हमारे डीजे से थोड़ी थोड़ी दूरी बना ले। हम नहीं चाहते किसी को भी जान माल का नुकसान हो। धन्यवाद।